إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم معزز حاضرین ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں گزشتہ خطبہ جمعہ کو آپ اپنی نگاہوں کے سامنے رکھیں اور غور کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی نے مال اور محنت کے تبادلے کے اوپر اس زندگی کا نظام قائم فرمایا ہے. اب مال اور محنت کے اس تبادلے کے اندر اگر کہیں سے ظلم و جور کا کوئی شائبہ نظر آ جائے، کوئی ایسا طریقہ گھس آئے، تو ایسے تمام طریقوں کو اللہ تبارک و تعالی نے ممنوع، ناجائز اور حرام قرار دیا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ سود وہ حرام ہے جس کو مہاجنی سود کہا جاتا ہے، جس کو شخصی سود کہا جاتا ہے. جہاں تک تجارتی سود کا معاملہ ہے، کاروبار اور بزنس کے سود کا معاملہ ہے، بینکوں کے سود کا معاملہ ہے، لون کا معاملہ ہے، کریڈٹ کارڈ اور ایم آئی کا جہاں تک معاملہ ہے، تو اس کی ممانعت قرآن و حدیث کے اندر تو نہیں آئی ہے، یہ ممنوع نہیں ہے. کیا حقیقت میں ایسا ہے؟ حقیقت اس کے بالکل خلاف ہے. جس طرح سے وہ مہاجنی اور شخصی سود حرام ہے، ایسے ہی بینکوں کا سود ہو، لون ہو، انٹرسٹ ہو، ایم آئی ہو، کریڈٹ کارڈ کے ذریعے ملنے والا سود ہو، اس کے علاوہ سود کی جو دیگر شکلیں ہیں، وہ تمام کے تمام شکلیں سود کی سب کے سب حرام اور ناجائز ہیں. اور ان دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. میں آج کے اس خطبہ جمعہ کے اندر صرف ایک حدیث اور اس حدیث کے اوپر بہت سارے مسائل انشاءاللہ جب تک میرا وقت ساتھ دے گا. حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من لم يدر المخابرة فليأذن بحرب من الله ورسوله،
कि लोगों, जो शख्स मुखाबरा को न छोड़ दे, मल्लम यदरिल मुखाबरा, जो मुखाबरा को न छोड़ दे, फल्यअज़न बिहर्बिन मिन अल्लाह व रसूली, वो अल्लाह और उसके रसूल से जंग करने के लिए तैयार हो जाए। इससे पहले के खुतबे में अल्लाह ने यह बयान किया था, हमने बयान किया था, अल्लाह ने क्या फरमाया था कि लोगो, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वदरू मा बक़िया मिन अर-रिबा, अगर ईमान वाले हो, मोमिन हो, तो छोड़ दो सूद को, इन कुंतुम मोमिनीन, अगर नहीं छोड़ते तो अपने दिल को फैसल बना लो, अपने दिल से फतवा पूछ लो, अपने दिल को मुफ्ती बना लो कि ईमान है कि नहीं हमारे दिल के अंदर। इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन है तो छोड़ दो सूद को, और अगर ऐसा नहीं करते, फइल्लम तफालो, अगर ऐसा नहीं करते, फअज़नु बिहर्बिन मिन अल्लाह व रसूली, तो अल्लाह और उसके रसूल से जंग करने के लिए तैयार हो जाओ। ये अल्लाह ने कहा, यही बात रसूलुल्लाह फरमा रहे, मल्लम यदरिल मुखाबरा, जो शख्स मुखाबरा को न छोड़ दे, फल्यअज़न बिहर्बिन मिन अल्लाह व रसूली, तो अल्लाह और उसके रसूल से जंग के लिए तैयार हो जाओ। और कोई हिम्मत कर सकता है अल्लाह से जंग करने की? सवाल यह है कि मुखाबरा किसको बोलते हैं, मुखाबरा किसको कहते हैं? इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हैं, एक आदमी अपनी कोई जमीन किसी दूसरे शख्स को देता है कि ये मेरी एक एकड़ जमीन है, दो एकड़ जमीन है, इसको तुम ले लो, और हर फसल के ऊपर मुझे एक कुंटल गेहूं, एक कुंटल गल्ला या अनाज देते रहना। मेरी ये जो जमीन है, एक एकड़ है, दो एकड़ है, चार एकड़ है, दस एकड़ है, इसको तुम ले लो और हर फसल के ऊपर मुझे एक कुंटल, दो कुंटल मुझे देते रहना, या एक हर फसल के ऊपर मुझे चंद रकम पैसे देते रहना, 5,000-6,000 रुपए मुझे हर फसल के ऊपर देते रहना। इसको मुखाबरा बोलते हैं। और आपको मालूम है कि शरीयत का एक उसूल है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर उस बैर को, हर उस तजारत को, हर उस कारोबार को, हर उस व्यापार को नाजायज और हराम करार दिया है जिसके अंदर फरीकैन का, इनमें से किसी एक का नफा हो, दूसरे का नुकसान हो, किसी एक का नफा यकीनी हो, दूसरे का नफा मशकूक हो, महूम हो, मुश्तबे हो, कि पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा, पता नहीं फायदा होगा कि नहीं होगा, हराम है। इस उसूल को फिर से समझ लीजिए, अल्लाह तबारक व तआला ने हर उस व्यापार को, हर उस तजारत को, हर उस लेन देन को, हर उस बिजनेस को हराम और नाजायज करार दिया है जिसके अंदर फरीकैन में से किसी एक का नफा हो, दूसरे का नुकसान हो, हराम है। किसी एक का नफा यकीनी हो और दूसरे का नफा मुश्तबे हो, मशकूक हो, मौहूम हो, कि पता नहीं मेरा फायदा होगा कि नहीं, तब भी हराम है। दोनों का नफा हो जायज, दोनों का नुकसान हो जायज, एक का नफा यकीनी हो, दूसरे का मुश्तबे हो, मशकूक हो, हराम है। यही चीज यहां मुखाबरा के अंदर पाई जा रही है। एक का नफा यकीनी है कि उसको हर फसल के ऊपर एक कुंटल अनाज मिल रहा है, गल्ला मिल रहा है, और दूसरे का नफा मशकूक है, मौहूम है, कि पता नहीं वो फसल एक कुंटल की होगी कि नहीं होगी, वो खेत, वो जमीन एक कुंटल पैदा गल्ला करेगी कि नहीं करेगी, मशकूक है, हो सकता है एक ही कुंटल पैदा हो, और एक कुंटल पैदा होगा तो उसको दे देगा एक कुंटल, तो उसको क्या मिलेगा, इसका नुकसान है, मशकूक है, मौहूम है, अल्लाह ने नाजायज करा दिया है। किसी एक का नफा यकीनी हो, दूसरे का नफा मशकूक हो, मौहूम हो, नाजायज है। ऐसे ही कोई शख्स किसी आदमी को 10,00,000 रुपया देता है, कहता है ये 10,00,000 रुपया ले लो और तुम काम करो, हर महीने तुम मुझे 15,000-20,000 रुपये देते रहना, बोलो जायज है? हर महीने तुम मुझे 10,000 या 15,000 रुपए देते रहना, 10,00,000 में तुम्हें दे रहा हूं, बोलो हराम है। इसलिए कि नफा मुतय्यन है, एक का नफा मुतय्यन है कि उसको हर महीने, चाहे कारोबार चले चाहे ना चले, काम काज हो या ना हो, उसको हर महीने देना ही देना है 15,000-20,000-10,000 जो भी है। दूसरे का नुकसान है, हो सकता है उसका कारोबार बंद हो जाए, हो सकता है उसको नफा ना मिले, हो सकता है कि उसको उस महीने के अंदर लॉस हो जाए, तो कहां से पे करेगा 15,000-20,000 रुपया, हराम है। हां अगर वो इस तरह से कहे कि मैं तुम्हें 10,00,000 रुपए देता हूं, नफा में बराबर, नुकसान में बराबर, जो भी इनकम होगी, माल मेरा, मेहनत तुम्हारी, नफा में दोनों बराबर, नुकसान में दोनों बराबर, फौरन जायज है, कोई कबाहत नहीं,
इस हदीस के अंदर ये मुखाबरे की शक्ल बयान की गई है कि अगर किसी एक का नफा हो दूसरे का नुकसान हो, किसी एक का नफा यकीनी हो दूसरे का नफा मुश्तबे और मशकूक हो, नाजायज है। अब जरा आइए इस हदीस के तनाजुर में बैंकिंग सिस्टम को समझते हैं। आजकल बैंकिंग सिस्टम को बेजरर और मासूम माना जाता है और सूद के इस निजाम को एक नया लिबास और एक नया जामा पहना करके लोगों के सामने पेश किया गया है और अच्छे खासे पढ़े लिखे लोगों का दिमाग खराब होकर के रह गया है। लोग समझते हैं अरे बैंकों का सूद तो जायज है, इसमें कोई कबाहत तो नजर नहीं आ रही, लेकिन इसके अंदर भी यही मुखाबरा की शक्ल पाई जा रही है। सबसे पहले सवाल यह है कि बैंक कहते किसे हैं? 99% लोगों का ताल्लुक बैंकों से होता है लेकिन उन्हें मालूम ही नहीं कि बैंक किसे कहते हैं। बैंक है क्या चीज? चंद सरमायादार मिल करके एक इदारे की साहूकारी करते हैं, एक इदारा बनाते हैं, एक इदारे की नींव रखते हैं। इदारा मीन्स वही बैंक। शुरू शुरू में वो सरमायादार लोग उसके अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन बैंक का असल सरमाया वो होता है जो दूसरे लोग, समाज और मुआशरे के लोग उसमें अपना पैसा डिपॉजिट करते हैं, वो असल बैंक का सरमाया होता है। और जिस बैंक के अंदर जितना ज्यादा डिपॉजिट किया जाता है वो बैंक उतना ही आला और बड़ा माना जाता है। बुनियाद रख दी गई, बैंक का कयाम हो गया, अब सारे लोग अपनी मेहनत की कमाई, अपना रुपया पैसा, अपना सारा सरमाया उस बैंक के अंदर ले जाकर जमा कर देते हैं। जिस तरह जगह जगह से खून इकट्ठा होकर के एक जगह आकर के जमा हो जाता है तो उसको ब्लड बैंक बोलते हैं, ऐसे ही पूरे कौम का खून, मेहनत, पसीने की कमाई सब निचोड़ करके एक जगह आकर के जमा हो जाती है तो उसको बैंक बोलते हैं। अब ये बैंकों के जिम्मेदार लोग क्या करते हैं कि जो लोग उसमें पैसा डिपॉजिट करते हैं उसको 3%, 5%, 7% शरह सूद के एतबार से उन लोगों को नफा मुतय्यन कर देते हैं। तुम 3%, 5% तुम्हें नफा मिलेगा। अब ये लोग जो पैसा डिपॉजिट करते हैं बैंकों के अंदर, इनका कोई अमल दखल नहीं होता बैंकों के मामले में, बैंकों की पॉलिसी के मामले में। बैंक के अंदर कौन मुहासिब होगा, कौन मुंतजिम होगा, कितने फीसद सूद मुतय्यन करना है, इनका कोई अमल दखल नहीं होता। ये बस पैसा डिपॉजिट कर देते हैं, उधर से आपको एक कागज से पेपर मिल जाता है इतने परसेंट आपको मिलने वाला है नफा सूद की शक्ल में, बस। अब ये बैंक के जो जिम्मेदार होते हैं, ये जो अरबों खरबों हजार की तादाद में जो पैसा उन बैंकों में जमा होता है, ये बड़े बड़े व्यापारियों को, बड़े बड़े बिजनेसमैन और बड़े बड़े ताजरों को जो कंपनियां चलाते हैं, जो फैक्ट्रियां चलाते हैं, उनसे सौदा करते हैं कि हम तुमको इतने हजार करोड़ रुपए कर्ज देते हैं, इतने हजार करोड़। देखो नीरव मोदी, अंबानी, अंडानी और दीगर बड़े बड़े व्यापारी और बिजनेसमैन लोग कई कई हजार करोड़ कर्ज देते हैं और उनसे भारी मिकदार में सूद लेते हैं, 40%, 50%, 45% सूद लेते हैं उनसे। अब जब उधर से सूद आ रहा है इतनी भारी शक्ल में, इतनी भारी तादाद में, तो ये डिपॉजिट करने वालों को 3%, 5% दे देते हैं। ये है हकीकत बैंकों की। और बकिया जो बच रहा है ये बैंक के सरमायादार, बैंक के जिम्मेदार खुद आपस में तकसीम कर लेते हैं। अब ये लोग जो बड़ी बड़ी कंपनियां चलाते हैं, जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां चलाते हैं, ये बाजार के ऊपर, मार्केट के ऊपर काबिज हो जाते हैं, हावी हो जाते हैं। ये बाजारों का रेट तय करते हैं, बाजार की चीजों को, सामानों को कभी उसके अंदर उछाल ले आते हैं, कभी घटा देते हैं। पूरा मार्केट इनके कंट्रोल में होता है, चीजों और सामानों के उतार और चढ़ाव में इन्हीं का हाथ होता है, बड़े बड़े कंपनियों के मालिकों का, इन्हीं बड़े बड़े सरमायादारों का हाथ होता है। अब ये लोग जो बैंकों में डिपॉजिट करते हैं ना, ये लोग यहां बैंक से कलील मकदार में 3%, 5% सूद लेकर के आते हैं और जाकर के मार्केट में देकर फिर वापस चले आते हैं। इधर से लिया 3%, 5% और जाकर के मार्केट में जो बिजनेसमैनों ने अशिया की चीजों को, उनके रेट को बढ़ा रखा है, उधर जाकर के दे आते हैं। फिर इनको हासिल क्या हुआ, इनका फायदा क्या हुआ? गोल घुमा करके पैसा फिर उन्हीं सरमाएदारों के पास आ जाता है। इस तरह से इनको सूद का कोई फायदा बजाहिर नजर नहीं आता। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इनको ऊपर तंकीद फरमाई है, फरमाया यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदका। अल्लाह सूद को मिटाता है और सदका की परवरिश करता है। सूद को कैसे मिटाता है?
سود خور کو مٹاتا ہے, سودی کاروبار کرنے والوں کو مٹاتا ہے, سودی لین دین کرنے والوں کو مٹاتا ہے, اور صدقات کی پرورش کرتا ہے. سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سود کو مٹاتا کیسے ہے, سود خور کی دنیا اور اس کی آخرت تباہ کیسے کرتا ہے, اور صدقات کی پرورش کیسے کرتا ہے, یہ سوال ہے. جبکہ ہم بظاہر یہ دیکھتے ہیں کہ سود خور کا پیسہ بڑھ رہا ہے, اس کا مال بڑھ رہا ہے, اور صدقہ کرنے والے کا مال گھٹ رہا ہے. ارے بھائی, کسی آدمی کے پاس 100 روپیہ ہے, اس نے اپنا کسی کو 100 روپیہ قرض دے دیا, ایک مہینے کے بعد 110 روپیہ لے رہا ہے, تو 10 روپیہ اس کا بڑھا کہ نہیں بڑھا؟ اور کسی آدمی کے پاس 100 روپیہ ہے, وہ 10 روپیہ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا ہے, تو اس کا گھٹ گیا کہ نہیں؟ اس کے پاس 90 روپیہ بچے, تو گھٹ رہا. بظاہر دیکھنے میں ایسا لگ رہا ہے کہ سود خور کا پیسہ بڑھ رہا ہے اور صدقہ کرنے والے کا پیسہ گھٹ رہا ہے. یہ کون سی لاجک ہے جبکہ اللہ کہہ رہا ہے؟ یہ لاجک یہ یورپ کو لوگ کے لوگ تسلیم نہیں کرتے, امریکہ اور بریٹین کے لوگ تسلیم نہیں کرنے والے, یہ لاجک صرف اور صرف ایک مومن, ایک موحد, ایک اللہ کو ماننے والا, اللہ کا خوف رکھنے والا اس کو مانتا ہے. قرآن جو کہتا ہے یمحق اللہ الربا, اللہ سود کو مٹاتا ہے, سود خور کو مٹاتا ہے, اس کی دنیا اور آخرت دونوں تباہ کرتا ہے. کیسے مٹاتا ہے؟ سود خور کا جو پیسہ بڑھ رہا ہے وہ بالکل ایسے ہی بڑھ رہا ہے جیسے بدن کے اوپر سوجن آ جاتی ہے, بدن کے اوپر ورم آ جاتا ہے, بدن اس کا ہاتھ پیر اس کے چہرے اس کی آنکھوں کے ارد گرد سوجن آ جاتی ہے, ایسے ہی سود خور کا پیسہ بڑھتا ہے. بظاہر اس کے بدن کے اندر جو سوجن آتی ہے, اگر عقل مند آدمی ہوتا ہے تو کیا کہتا ہے, کیا سمجھتا ہے, فوراً ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, وہ یہ سوچتا ہے کہ بدن کا یہ ورم, بدن کی یہ سوجن کہیں تباہی کا پیش خیمہ تو نہیں ہے, کہیں یہ موت کی نشانی تو نہیں ہے, فوراً ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے. عقل مند آدمی بدن کے اس سوجن کو اچھا تسلیم نہیں کرتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سود خور کے پیسوں کو ایسے ہی بڑھاتا ہے, مگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ دیکھتا ہے کہ ہمارا پیسہ تو بڑھ رہا ہے لیکن حقیقت میں اس کا پیسہ نہیں بڑھتا. اور ایک سود خور کی سماج کے اندر کیا حیثیت ہوتی ہے؟ آپ دیکھو, بی ایم ڈبلیو سے جا رہا ہے, مرسیڈیز سے جا رہا ہے, اور بڑے بڑے فارچونر اور بڑی بڑی گاڑیوں سے جا رہا ہے. ایک معمولی آدمی کہتا ہے کہ دیکھو سود خور جا رہا ہے, کیا عزت رہ گئی؟ اربوں خربوں کی دولت ہونے کے باوجود اس کی عزت 2% کی رہ جاتی ہے, کیا فائدہ اسی دولت کا معاشرے کے اندر؟ اور عجیب بات ہے, پیسہ ہے سود کا, بڑی بڑی گاڑیاں نکالتے ہیں, بڑے بڑے بلڈنگیں خریدتے ہیں, اور اس پر کیا لکھتے ہیں, ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ, گھر خرید رہے ہیں, گھر کے اوپر ایک اسٹیکر چپکا رہے ہیں, ھذا من فضل ربی, استغفر اللہ. یہ الگ بات ہے, ایک الگ مسئلہ ہے کہ دیواروں کے اوپر, گاڑیوں کے اوپر یہ سب چیزیں لکھنا جائز ہے یا نہیں, ایک الگ تفصیل ہے. لیکن آپ یہ لکھ کر کے کیا بتانا چاہ رہے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ نے سود کے پیسے سے آپ کو یہ گاڑی دلائی ہے, نعوذ باللہ لون کے ذریعے سے اللہ نے آپ کو یہ گھر دلایا ہے, آپ یہی بتانا چاہ رہے ہو؟ ھذا من فضل ربی. اور ہوتا کیا ہے, مٹاتا کیسے اللہ؟ بڑی بڑی گاڑیوں میں چل رہے ہیں, کسی پہاڑ سے جا کر کے چپک گئے, کسی کھائی میں, اللہ نہ کرے کسی کو, کسی کھائی میں جا کر کے گر گئے, کار بھی گئی, ساری شان و شوکت جیت بھی گئی, جان سے بھی ہاتھوں بیٹھے, اس طرح اللہ مٹاتا ہے. اس لیے آپ اللہ سے جنگ کرنے کے لیے نکلے تھے نا, اللہ آپ کا محافظ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ سے جنگ کرنے کے لیے آپ نکلے تھے سود کے ذریعہ, اللہ آپ کی حفاظت کیسے کرے گا؟ اور یاد رکھو, اس طرح سے بھی اللہ مٹاتا ہے, گھروں کے اندر, اہل خانہ کے اندر طرح طرح کی بیماریاں پیدا کر دیتا ہے, طرح طرح کے حوادث زمانہ سے دوچار کر دیتا ہے. ادھر سے سود لا رہے ہیں, ادھر بیماریوں میں سب تک خرچ کر رہے ہیں, ادھر سے پیسہ سود کا نکال کر کے لے کے آ رہے ہیں, ادھر علاج میں, معالجہ میں. اور یہ آزمائش نہیں ہے, یہ عذاب ہے اللہ کا. آزمائش تو مومنوں کے اوپر آتی ہے, سود خوروں کے اوپر آزمائش نہیں ہے, اللہ کا عذاب آتا ہے, اللہ مٹاتا ہے سود خور کو. یمحق اللہ الربا, اللہ سود کو مٹاتا ہے, سود خور کو مٹاتا ہے, اس کی دنیا بھی تباہ کرتا ہے, اس کی آخرت بھی تباہ کرتا ہے. ویربی الصدقات, اور عجیب بات ہے, بڑی بڑی کمپنیوں کے اندر, بڑے بڑے فیکٹریوں کے اندر سامان راحت تو ملتے ہیں, فرنیچر مل جاتے ہیں, گدے تکیے مل جاتے ہیں, مگر راحت اور سکون نہیں ملتی ہے. سکون اور راحت یہ اللہ نازل کرتا ہے. جب آدمی سود میں ملوث ہوگا تو بغیر نیند کی گولی کھائے اس کو چین ملنے والا نہیں, اس کو نیند آنے والی نہیں ہے. وَيُرْبِ الصدقات, اللہ صدقات کی پرورش کرتا ہے. سوال یہ ہے کہ اللہ صدقات کی پرورش کیسے کرتا ہے؟ اللہ نے فرمایا
والذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء. बहुत गौर से सुनो, जो लोग सोचते हैं कि अगर हम 10 रुपया खर्च कर देंगे तो जायक हो जाएगा, उसका एवज नहीं मिलेगा, नुकसान हो जाएगा हमारा. अल्लाह कहता है अल्लाह के राह में खर्च करोगे तो उसकी मिसाल ऐसे ही कमसली हब्बा, एक दाने की तरह, एक दाना उस जमीन में गाड़ा जाता है. अंबतत सबअ सनाबिल, उस दाने से 7 बालियां निकलती हैं, 7 ब्रांचेस, 7 शाखाएं निकलती हैं. एक दाना आपने जमीन के अंदर गाड़ा, एक दाना गड़ा, सड़ा, फटा और फिर उगा. दाना जो लोग खेती किसानी करते हैं वो जानते हैं, एक दाना जमीन के अंदर गड़ा, सड़ा, फटा और फिर उगा. और जब उगा तो उसके अंदर 7 ब्रांचेस, 7 शाखाएं निकलती हैं. अल्लाह कह रहा है फी कुल सुंबुलत मिअत हब्बा, हर बाली 7 बालियां, हर बाली के अंदर 100 दाने अल्लाह पैदा करता है. एक बाली के अंदर 100 दाने. आपने जमीन में कितना गाड़ा था? एक दाना. उस दाने के अंदर कितनी बालियां निकली? 7 निकली. हर बाली के अंदर कितने? 100 दाने. कितने हो गए? कितने हो गए? 700 दाने हो गए. एक दाना, 1 रुपया आप अल्लाह की राह में खर्च करोगे, 700 मिलेगा आपको. एक नमाज पढ़ोगे, आपके इखलास, आपके खुलूस, आपके तकवा, आपकी पाकीज़गी के ऊपर डिपेंड करता है. हज करने जा रहे हो, उमरा करने जा रहे हो, अपनी नियतों को खालिस कर लीजिए, अपने दिलों को पाक कर लीजिए. हो सकता है कि आप एक उमरा करने जा रहे हो, 700 उमरा का अजर और सवाब लेकर के आओ. आप हज करने जा रहे हो, नियतों को खालिस कर लीजिए, हो सकता है 700 हज का सवाब लेकर क्या पाओ. लेकिन आज अलमिया समाज का क्या है? अल्लाह अकबर, इसको बताने की जरूरत नहीं है. मैं तो हब्बा, 100 दाने अल्लाह. और यही नहीं, आगे अल्लाह कह रहा कि 700 ही फिक्स नहीं है, वल्लाह युदायफ लिमन यशा, अल्लाह इससे भी डबल कर देता है जिसको चाहता है. यह आपके तकवा इखलास और इल्लाहियत के ऊपर डिपेंड करता है. तो इस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन सदकात की परवरिश करता है. आपका कोई भी अमल, आपका कोई भी, आपकी कोई नेकी, आपकी कोई इबादत, आपका कोई माल, आपका कोई सदका, यह जाये नहीं होता है. शर्त यह है कि उसे इखलास और इल्लाहियत के साथ अदा किया जाए. तो इस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन सदकात की परवरिश करता है. और गौर करें तो आप देखेंगे सूद और सदके के अंदर कुछ और फर्क भी हैं. सदके में माल बिला मुआवजा दे दिया जाता है, उसका कोई एवज नहीं लिया जाता, और सूद के अंदर बिला मुआवजा माल ले लिया जाता है. बिला मुआवजा आपने 100 रुपया दिया, उससे 110 रुपया ले रहे हैं, ये 10 रुपया बिला मुआवजा ले रहे हैं. सूद के अंदर माल बिला मुआवजा ले लिया जाता है. एक पहला फर्क है. और दूसरा फर्क क्या है कि सदके के अंदर अल्लाह की रजा जोई, अल्लाह की खुशनूदी शामिल हाल होती है. अल्लाह को रजा, अल्लाह की रजा, उसको खुश करना मकसूद होता है कि अल्लाह किसी तरीके से हमसे राजी हो जाए, हमसे खुश हो जाए, हमको जन्नत दे दे अल्लाह, यह मकसद होता है. और सूद के अंदर इस पापी पेट को राजी करना होता है, अपने नफ्स को खुश करना होता है कि हमारा नफ्स राजी हो जाए, पैसा आ रहा है, दौलत आ रही है, अपने नफ्स को राजी करना होता है. दूसरा फर्क है. और तीसरा फर्क अंजाम के एतबार से कि अल्लाह सदकात की परवरिश करता है और सूद खोर के माल को और उसको तबाह बर्बाद कर देता है. यह अंजाम के एतबार से तीसरा, 3 फर्क हैं सदके और सूद के अंदर. बाज लोग ये कहते हैं कि मौलाना कुछ मौलवियों ने, कुछ उलमा ने यह फतवा दिया है कि तुम इंडियन मुस्लिम हो, यू आर एन इंडियन मुस्लिम, यू टेक इंटरेस्ट बिकॉज यू पे टैक्स. ये लॉजिक है, ये दलील है इनकी. अस्तग़फिरुल्लाह, तुम इंडियन मुसलमान हो, तुम ये कहते हैं बाज़ उलमा. अब ये उलमा कौन है पता नहीं है, कौन कहते हैं यू आर एन इंडियन मुस्लिम, तुम इंडियन मुसलमान हो, मुस्लिम हो, तुम इंटरेस्ट ले सकते हो. क्यों? इसलिए कि तुम टैक्स पे करते हो. मारे घुटना फूटे सर, ये दलील है इनकी. ये बताओ क्या हिंदुस्तान के अंदर सिर्फ मुसलमान ही टैक्स पे करता है? दूसरे लोग टैक्स पे नहीं करते? हमारे हिंदू भाई टैक्स पे नहीं करते? नॉन मुस्लिम, चाहे क्रिश्चियन हो, मजूसी हो,
यहां तक कि ये दहरिया भी एक अधर्मी आदमी जिसका दीन और मजहब से कोई वास्ता नहीं होता, वो हिंदुस्तान में अगर रहता है उसको भी टैक्स पे करना होता है। सिर्फ मुसलमान ही टैक्स पे नहीं करता है, सारे लोग जो इस मुल्क के बाशिंदे हैं, इस मुल्क के नागरिक हैं, शहरी हैं, सब के सब टैक्स पे करते हैं। लिहाजा ये कहना कि तुम मुसलमान हो, इंडियन मुस्लिम हो, इस वजह से तुम्हारा जो है सूद लेना जायज हो सकता है, इसलिए तुम टैक्स पे करते हो। और क्या कोई आलिम ये फतवा दे सकता है कि तुम टैक्स पे करते हो तो तुम्हारे लिए जकात देना वाजिब नहीं होता, जकात तुम्हारे ऊपर से खत्म हो जाती है, फर्ज नहीं होती तुम्हारे ऊपर? कोई कह सकता है, कोई जुरत कर सकता है कोई आलिम? जिस तरह जकात टैक्स पे करने के बाद जकात भी फर्ज है, आपको जकात देना ही देना है चाहे आप टैक्स पे करो या ना करो। और टैक्स भी दो तरीके का होता है, एक इनकम टैक्स होता है, एक आम टैक्स होता है। जो बड़े बड़े पैसे वाले लोग हैं जिनके इनकम बहुत ज्यादा है मंथली सालाना, उनको टैक्स पे करना पड़ता है, ये कमाई का टैक्स होता है। और एक आम टैक्स होता है जिसको एक गरीब से गरीब आदमी भी उसको पे करता है, एक रुपए का एक शैंपू भी, एक साबुन भी, एक रुपए की कोई चीज भी खरीदता तो उस पर भी टैक्स पे करता है वो। तो ये उलमा के चौंचले हैं, ये उलमा के फलसफे हैं जो ये कहते हैं कि तुम इंडियन मुस्लिम हो इस वजह से तुम्हें सूद लेना तुम्हारे लिए जायज है। ऐसी कोई दलील नहीं है, ये दलील बिल्कुल बेबुनियाद और बातिल है। ये इनके फलसफे तो ऐसे होते हैं कि अल्लाह अकबर, ये एक चीज को भी तीन शुमार कर देते हैं। एक चीज है उसको कह देते हैं कि ये तीन हो गई है, कहते हैं कि एक टेबल के ऊपर एक अंडा रखा हुआ है, एक फलसफी बैठा हुआ है, दो लोग और बैठे हुए हैं, तो किसी ने कहा कितना अंडा है, कहने लगे तीन, कहा कैसे, कहा एक अंडा जो टेबल पर रखा हुआ वो तो एक अंडा है, बाहर देखने में लग रहा है एक अंडा है, इस अंडे को देख करके मेरे जहन के अंदर जो दूसरा अंडा पैदा हो गया है, इस अंडे की शक्ल सूरत लज्जत जो मेरे जहन में पैदा हो गई तो दूसरा अंडा मेरे जहन में है, और तीसरा अंडा आपने भी इस अंडे को देखा तो आपके जहन में भी इसी की शक्ल सूरत और लज्जत पैदा हो गई, तो दो तीसरा अंडा आपके जहन में है। वो तीसरा आदमी जो खड़ा था वहां पर, वो आया और उठा करके वो अंडा खा लिया, कहा मैंने अपना अंडा खा लिया, तुम भी लोग अपना अपना अंडा खा लो, तुम लोग भी अपना अपना अंडा खा। ये फलसफे हैं, इस तरह के फलसफे इस्लाम में नहीं चलते, इस्लामिक फलसफे की जरूरत है। इस तरह के चौंचले और इस तरह की आमियाना और इस तरह की दलीलें बेबुनियाद हैं, इसकी इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं है। बाज लोग ये कहते हैं कि मौलवी साहब जमाना ऐसा आ गया है कि बगैर कर्ज लिए, बगैर लोन लिए, बैंकों से बगैर मामला किए हमारा काम नहीं चलता, हमें गाड़ी खरीदनी है तो बगैर लोन के हम गाड़ी नहीं खरीद सकते, हमें घर बनाना है, घर खरीदना है तो बगैर कर्ज लिए, हमारे पास 10 लाख रुपया है, हमारे पास 20 लाख रुपया है, इतने में घर नहीं बन सकता, इतने में हम एक घर नहीं खरीद सकते, तो क्या करते हैं 25 लाख 50 लाख बैंक से ले लेते हैं और ले करके हम अपना घर बना लेते, अपना घर खरीद लेते हैं, इस तरह से हमारा अपना जाती घर हो जाता है और हम फिर धीरे धीरे उसको बैंक को पे करते रहते हैं। अल्लाह अकबर। इसी शहर बेंगलोर की धरती पर और इसी विनायका नगर और ओल्ड बुलदल्ली की धरती पर हमारे एक दो नहीं, दो चार दस नहीं, सैकड़ों मुसलमान किराए के मकान में अपनी पूरी जिंदगी गुजार करके खुद हलाल खाया, खुद अपने बच्चों को हलाल खिलाया और इस दुनिया से रुखसत हो गए, कब्र में पहुंच गए, वहां मुनकर नकीर। अल्लाह के फरिश्ते ये सवाल नहीं करेंगे कि आपका अपना जाति घर था कि नहीं था, अल्लाह के फरिश्ते कभी आपसे सवाल नहीं करेंगे कि आपका अपना जाति मकान था, आपकी अपनी जाति गाड़ी थी कि नहीं थी। कयामत के दिन अल्लाह ये सवाल नहीं करेगा कि तुम्हारा अपना जाति मकान नहीं था, इस वजह से तुम्हारी कोई इबादत कबूल नहीं होगी, तुम्हारी कोई नेकी कबूल नहीं होगी, अल्लाह कतान कोई कंडीशन कोई शर्त ऐसी नहीं। कितने मुसलमान हमारे चले गए दुनिया से किराए के मकान में रह रहे थे, अल्लाह पूछेगा कब्र में फरिश्ते सवाल करेंगे? ऐसी कोई मजबूरी नहीं और इस मजबूरी को बहाना बना करके आप बैंकों से सूद ले रहे हो, आप हुकूमत से गवर्नमेंट से लोन ले रहे हो, ये कतान जायज और हराम है। बाज लोग कहते हैं कि मौलवी साहब हम जो ये कर्ज ले रहे हैं हुकूमत से या बैंकों से तो इसमें एक बड़ा फायदा यह होता है कि हमारा टैक्स कम हो जाता है, हम हुकूमत को दिखाते हैं, शो करते हैं। बाज लोग ये बहाने बनाते हैं कि हम
कोई घर खरीद लेते हैं, कोई गाड़ी लोन पर ले लेते हैं और हुकूमत को ये शो करते हैं कि देखो मैं एक कर्जे वाला आदमी हूं, मैं मकरूज आदमी हूं, मेरे ऊपर तरस खाओ, मेरे ऊपर रहम करो। तो गवर्नमेंट क्या कहती है कि ठीक है तुम कर्जे वाले आदमी हो, तुम्हारे ऊपर इतने सारा पैसा का बोझ है, तुम्हारा थोड़ा सा टैक्स कम कर देती है। तो हजरत इस तरह से लोन लेकर के कर्ज लेकर के मेरा टैक्स कम हो जाता है, ये कौन सी लॉजिक है? एक गुनाह और उसके ऊपर एक दूसरा गुनाह, डरो अल्लाह से मुसलमानों, एक गुनाह और उसके ऊपर एक दूसरा गुनाह। आपके कपड़े में गंदगी लग जाए तो आप एक आदमी को बुलाओ, आकर के मेरे कपड़े पे पेशाब कर दो, पाक हो जाएगा आपका कपड़ा। गंदगी आपके कपड़े पर लगी हुई है और उसको आप पेशाब से धुल रहे हो, पाक होगा कपड़ा आपका? एक गुनाह कर रहे हो लोन लेकर के टैक्स लेकर के और उस पर दलील दे रहे हो दूसरा गुनाह कर रहे हो कि टैक्स कम हो जाएगा। ये लॉजिक, ये फलसफे, ये चौंचले इस्लाम और शरीयत के अंदर चलने वाले नहीं है। मोमिन हो, मुसलमान हो, अल्लाह का खौफ दिलों के अंदर है तो छोड़ दो। बाज लोग कहते हैं कि मौलवी साहब वक्त ज्यादा हो रहा है, एक आखिरी सवाल, ये सूद मुआशरे के अंदर फैल क्यों रहा है? सूद समाज के अंदर इतनी तेज रफ्तारी के साथ हमारा मुस्लिम नौजवान खास तौर से इसके अंदर मुलविस क्यों हो रहा है? इसका मुख्तसर जवाब कि समाज के अंदर जकात का निजाम, जकात का सिस्टम ना होने की वजह से, समाज के अंदर आपसी तआवुन और अखुवत और भाईचारगी ना होने की वजह से, एक दूसरे के दुख दर्द में, उसकी खुशी में, उसकी कमी में दूसरे की मदद ना करने की वजह से, कर्जे हसना ना देने की वजह से। भाई के पास करोड़ों की जायदाद है, दौलत है, भाई के पास लाखों की बिल्डिंग है, एक बिल्डिंग है, दो बिल्डिंग है, तीन बिल्डिंग है, वहीं पर उसका अपना दूसरा सगा भाई 10x10 के किराए के मकान में रहता है, किराया नहीं पे कर पा रहा और भाई है, कैसा भाई है? करोड़ों की बिल्डिंग में रह रहा है, कौन सी भाईचारगी है? कहां है मवाखात, कहां है इंसानियत? ताउन ना होने की वजह से, जकात का निजाम ना होने की वजह से, एक दूसरे के दुख दर्द में शामिल ना होने की वजह से, एक दूसरे का सपोर्ट ना करने की वजह से, तफस्सी रिबा, रिबा फैल जाएगा मुआशरे के अंदर, सूद फैल जाएगा मुआशरे के अंदर। लिहाजा या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ऐ लोगो अगर तुम सचमुच में ईमान वाले हो तो अल्लाह से डरो, इन कुंतुम मोमिनीन अगर तुम ईमान वाले हो, फइन लम तफ़अलू अगर तुम ऐसा नहीं करते। कहते हैं मौलवी साहब अगर भाई को दे दे देंगे तो बीवी नाराज हो जाएगी, भाई को अगर लाख दो लाख दे दिए या भाई को अपने बिल्डिंग में ला करके बसा दिए ताकि भाई को किराया न देना पड़े तो बीवी नाराज हो जाएगी, ये है। बीवी से डरते हो? बहुत सारी चीजें बीवियों को भी बताई नहीं जाती, जैसे बहुत सारी आप अपनी बातें बाहर ही रखते हो, बीवी को सामने नहीं पेश करते, भाई की मदद कर रहे हो, भाई की मदद करना चाहते हो तो क्या जरूरत है बीवी को बताने की? नेकी करो, दाएं हाथ से खर्च करो, बाएं को पता ना लगे, अल्लाह ने आपको नवाजा है तो भाई की मदद करो, अपने सगे भाई की, समाज के अंदर रहने वाले मुसलमानों की। हमारा ये मुस्लिम नौजवान, हमारा ये मुस्लिम सोसाइटी सूद की जो तबाहियां हैं, सूद के जो नुकसान आते हैं उससे बचाओ। और अगर कोई नहीं आगे आता है तो समझ सुन लीजिए आप, पूरी कौम, पूरा समाज, पूरा मुआशरा इसका गुनहगार होगा। इसलिए अल्लाह ने जकात के निजाम को पैदा किया है, कानून बनाया है कि जकात को फॉलो करो। बहुत सारे लोग हैं अपने भाई को जकात नहीं देते, जकात अपने भाई को नहीं देते, वो न जाने कहां कहां मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और न जाने कहां कहां किन किन इदारों को वो पैसा जमा करते हैं, भारी मकदार में, लाखों की तादाद में, भाई परेशान हाल है मगर भाई को नहीं देते। अरे भाई जकात आपके ऊपर फर्ज है, आपके पास जकात के पैसे हैं, बगैर बताए अपने सगे भाई को दे दो, उसको पता ही ना चले कि जकात का पैसा अपने भाई को दे रहे हो, उसको लगे कि मेरा भाई मेरी हेल्प कर रहा है, मेरी मदद कर रहा है, आपको उससे ज्यादा अजर, उससे ज्यादा नेकी मिलेगी आपको। लेकिन नहीं, वाहवाही के चक्कर में वक्त बहुत ज्यादा हो रहा है। अल्लाह तबारक व तआला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए, सूद की इस लानत से हमें अपने आप को बचाए, पूरे समाज को बचाए, अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए, जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर जिंदा रखे, जब खात्मा हो तो ईमान पर हो। अकूलु लकुम मा तस्मऊन वअस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वअस्तगफिरूहु इन्नहू वल गफूरुर रहीम।